નમસ્કાર મિત્રો કેમ છો બધા મજામાં વિડિયો શરુ કરતા પહેલા મારા દરેક દર્શક મિત્રોને જય શ્રી કૃષ્ણ જય માતાજી હર હર મહાદેવ મિત્રો આજે આપણે વાત કરવાની છે એક દિવ્ય સંતની આ સંત છ મહિનાની કઠન તપસ્યા બાદ આજે અનુષ્ઠાનમાંથી આપણે દિવ્ય દર્શન દેવાના છે આ જગ્યા બિલેશ્વર મહાદેવ રાજકોટથી તંદન નજીક 25 કિલોમીટરનો અંતર આવેલી છે મિત્રો ક્યારેક ક્યારેક આપણને લાગે છે કે ગુજરાતની અંદર સંતોની કમી છે ક્યારેક ક્યારેક આપણને એવું પણ વિચાર આવે છે કે ગુજરાતની અંદર આ કાળા કળયુગની અંદર શું આપણે દિવ્ય સંતોના દર્શન થઈ શકે છે તો તેનો જવાબ આ વિડીયોમાં તમને મળશે વિડીયોમાં અંત સુધી બન્યા રહેજો હર હર મહાદેવ આ સુંદર રીતે બિલેશ્વર મહાદેવના મંદિરે આજે આયોજન કરેલું છે તમે ખાલી મહાદેવનો શણગાર જુઓ હર હર મહાદેવ કોમેન્ટમાં લખજો ઓમ નમ શિવમ ક્રમ ક્રમ યજા મહે સુગંધિ પુષ્ટિ વદન પુરાર્ત મંદલાય મોક્ષે તમામૃતા તો મિત્રો આ બિલેશ્વર મહાદેવ છે કહેવામાં આવે છે કે આ લિંગની અંદર સાક્ષાત મહાદેવ સાથે પાર્વતી બિરાજમાન છે સુંદર દ્રશ્ય સાથે મહાદેવના દર્શન કરીએ સુંદર મજાનો આ બિલેશ્વર મહાદેવના ભક્તો તરફથી શણગાર કરવામાં આવેલ છે તમે જોઈ શકો છો આજે અહીંના પૂજારી મહંત જે સાધુ છે તે તપસ્યામાંથી આજે બહાર આવ્યા છે તો સુંદર રીતે જમણવાડ અને બસો ને એકાવન ગોહિણીનો આયોજન પણ કરેલ છે મહાદેવ તમે જોઈ શકો છો મહાદેવ નું સુંદર રીતે આયોજન કરેલું છે સુંદર મજાની રંગોળી બનાવેલી છે મહાદેવ ये एसेंशियल 6 महीने से कठिन तपस्या माता चलो देवी के साथे मुलाकात करी और बातचीत करी मा अलैकुम सर हम चले शावड़ी 6 महीने तक अपनी कठिन तपस्या की हम दौड़ के यहाँ चले आए आपसे मिलने के लिए तो पास तो तो में है कि आज से शादी कर रहा है हम्म लेके कठिन तपस्या का ये समाज के लिए किया है या अपने लिए <laughs> साधना अपने लिए नहीं होती ना जगत कल्याण के लिए जगत कल्याण के लिए हम्म वो तो ये है कि भाई विचार तो ऐसे तो ही होता है कि जो भी दो तीन आते हैं तो भगवान के दरबार में आते हैं तो <laughs> साम्चुछ गुले। साम्चुछ गुले। नहीं है। जगाग में मैं आया देखा मैंने बहुत अंदर से तसली हुई नहीं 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 जगह मैं तीन चार बार आ चुका वही साधना का तब का प्रभाव तो किसी भी जगह नहीं, नहीं। आपका साधना और महादेव की दया से जगह ही इतनी तेजस्वी हो गई है अभी अब छह महीने तक आपने अन्न पानी नहीं लिया है ऐसा मैंने सुना बापू से मुलाकात तो करनी पड़ेगी

ही है, हाँ ही है लेकिन नहीं बनी भगवान छह महीने में ऐसे नहीं हुआ कि मैं किसी से बात करूं या किसे मिलूं हम तो एक दिन भी नहीं रह सकते जो कमरे में बंद हो जाते एक दिन नहीं रह सकते अब तो छह महीने तक है जब शुरुआत किए थे वही संसार छोड़ कर के अलग होना वो, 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 वो तो नहीं वो तो सही है साधु जीवन आसान नहीं होता बहुत कठिन होता है दिक्कतें तो होती ही है लेकिन फिर क्या है तो जिसे आप कोई एक तो लक्ष्य लेकर के चलते हैं तो उस लक्ष्य के हिसाब से मन को फिर कंट्रोल किया जाता है दबाया जाता है धीरे धीरे आदत हो जाती है अब जो स्थिति अंदर आते समय हमारी थी वही स्थिति कल बाहर जाते समय क्या बात है अब आप तो हम कि जितना प्रेम हमको बाहर से हो गया था उतना प्रेम अंदर से हो गया था तो ये तो एक परिवर्तन की व्यवस्था होती है शरीर है मन है जिसमें लगा देंगे उसी में, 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 में लग जाए संसार में लगाओगे भोग में लगाओगे उसमें लग जाएगा तो भगवान में लगा देंगे मोक्ष में लगा देंगे उसमें लग जाएगा जहाँ लगाएंगे लगेगा वही लगाने की जरूरत है थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा उसमें नहीं मैंने देखा का, काफी वक्त सारे खूब सेवा कर रहे हैं रोज रोज, रोज आपके वो तस्वीरें आती थी, थी मंदिर की जो सरगर है वो एक दिन भी ऐसा नहीं लगा कि आज सरणगर में को देखे देखे दे नहीं। नहीं। कोई कमी है सब पूरा बराबर हुए हैं सेवा में कभी कोई दिक्कत आई ही नहीं हम तो नहीं फोटो वगैरह देख पाते थे लेकिन बाहर निकले हैं तो लोगों के हिसाब से आप मन के आकर से तो देख ही लेते हैं ना सब एक गलत प्रक्रिया होती है और जो लोग तो देखते हैं वो ये गलत व्यवस्था होती है तो बिलेश्वर महादेव के सभी सेवकों को, को आशीर्वाद प्रदान करना और हमारे दर्शकों को भी बिलेश्वर महादेव मंदिर व्यक्ति यहाँ आता है जो भी व्यक्ति आए या कभी भी भगवान का स्मरण करे भगवान का दर्शन करे चाहे आदि करे चाहे मन से जैसे भगवान सब कल्याण करें

और आप यहाँ दर्शन करने के लिए आओ यहाँ सुंदर मजा की गौशाला भी है जिस जिस भी भक्तों को गौशाला में दान करना है यहाँ नंबर भी लिखा हुआ है गौ सेवा कीजिए गौ सेवा के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं अरे। वो मेरी अंदर से ही चाहिए एक बार बोल दीजिए गौ सेवा क्या है अरे गौ सेवा तो भाई सबसे तो उत्तम व्यवस्था है जो बोल नहीं सकता गाय तो गाय की सेवा तो ये जरूरी नहीं कि आप गौशाला में ही गाय जहाँ दिख जाए वहाँ से करो सही बात जहाँ भी वो जिस स्थिति में मिल जाए कभी कभी ऐसा होता है ना जिसे जहाँ बहुत लोग दान करने वाले हैं गौशाला है। वहाँ आप दान करना चाहो वो ज्यादा हमारे साथ बहुत उचित नहीं रहता है दान वहाँ कर दो जहाँ कोई दान कर दो हाँ सही बात है जहाँ दान की जरूरत है वहाँ दान पहुँचाओ

मानेवद <tip>